हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटिक कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बिल्ड करने वाले हैं एक बजट गेमिंग पीसी जो कि है एमडी की तरफ से। तो दोस्तों मेरे एक कस्टमर है, उन्होंने स्पेशली गेमिंग के लिए, अल्ट्रा गेमिंग के लिए, हाई एंड गेमिंग के लिए इस पीसी को बिल्ड करवाया है। आप चाहें तो इस पीसी का इस्तेमाल रेंडरिंग के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए या फिर स्ट्रीमिंग के लिए कर सकते हैं, जो कि बहुत बढ़िया रहेगा वीडियो एडिटिंग के लिए और रेंडरिंग के लिए। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या होगी, फीचर्स क्या होगी और कॉस्ट क्या होगी। इसके बाद हम इस पीसी को असेंबल करेंगे। असेंबल करने के बाद कुछ गेम प्ले हम करके इस पर देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक प्रोसेसर। तो जो प्रोसेसर में इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, मेरा फेवरेट, आपका फेवरेट, हम सबका फेवरेट एमडी की तरफ से आने वाला Ryzen 3600। तो दोस्तों ये एक 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर रहता है, जो कि बहुत शानदार रहता है, सफिशिएंट रहता है गेमिंग के लिए और वीडियो एडिटिंग के लिए। बहुत ज़्यादा ये यूज़ किया जाता है गेमिंग के लिए और वीडियो एडिटिंग के लिए, और एमडी का सबसे ज़्यादा बिकने वाला ये प्रोसेसर है। तो दोस्तों ये जो प्रोसेसर की कॉस्ट है वो 17,000 रुपये, 17,000 रुपीज़ में ये प्रोसेसर अभी आपको मिल जाएगा। तो अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है आसूस की तरफ से आने वाला प्राइम B450MA माइक्रो एटेक्स वाला हमने एक मदरबोर्ड इस्तेमाल किया है, जो कि 4 रैम के स्लॉट में आता है, 64 GB तक की रैम सपोर्ट करता है। तो दोस्तों अगर आप इस मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं। हमने इस मदरबोर्ड पे एक रिव्यू वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो दोस्तों ये जो मदरबोर्ड की कॉस्ट है वो 7,500 रुपये, 7,500 रुपये में ये मदरबोर्ड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो कॉर्सर की तरफ से आने वाली 3000 मेगाहर्ट्ज की 16 GB की 16 GB की सिंगल स्टिक रैम हमने यहाँ पे इस्तेमाल की है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सिंगल स्टिक की रैम इस्तेमाल की है 16 GB की, क्योंकि कस्टमर ने कहा था कि मैं बाद में इसको 32 GB रैम करूँगा, तो आप यहाँ पे सिंगल GB की रैम इस्तेमाल कर दीजिए, इसलिए हमने 16 GB की सिंगल 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम इस्तेमाल कर दी है। तो दोस्तों ये जो रैम है इसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये, 7,500 में रैम आपको मिल जाएगी। तो अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो WD की ग्रीन 240 GB की 240 GB की M2 वाली SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों SSD लगाने से हमारे सिस्टम में स्पीड बढ़ जाती है, हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाता है, काफ़ी स्पीड मिलती है हमें गेमिंग और वीडियो एडिटिंग में। तो ये जो SSD की कॉस्ट है वो है 3,500 रुपये, 3,500 में SSD आपको मिल जाएगी। तो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है हमेशा की तरह सीजेड ग्रीन बरगुड़ा 7200 RPM की 1000 GB की 1 TB की ये वाली हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो दोस्तों ये जो हार्ड डिस्क की कॉस्ट है वो है 3,300 रुपये, 3,300 में हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। तो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है पावर सप्लाई SMP। तो जो पावर सप्लाई हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो एक कूलर मास्टर की तरफ से आने वाली 550 वोल्ट की 550 वोल्ट की ये SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत शानदार है, बढ़िया है, सफिशिएंट रहेगा और आसानी से इस सारे सेटअप को हैंडल कर लेगा। तो दोस्तों ये जो SMP की कॉस्ट है वो है 4,100 रुपये, 4,100 में SMP आपको मिल जाएगा। तो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है दोस्तों वो है कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है MSI की तरफ से आने वाला वेम्पायरिक 010M, जो कि एक 8GB कैबिनेट रहता है, साइड से ट्रांसपेरेंट रहता है और उसमें काफ़ी सारे लाइटिंग के मोड्स रहते हैं। तो बहुत शानदार ये 8GB कैबिनेट है। अगर आप कोई अच्छा पीसी बना रहे हैं जिसके अंदर आपका बजट 70-80 हज़ार रुपये है तो आप ये वाला कैबिनेट इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा लुक देता है। तो दोस्तों ये जो कैबिनेट की कॉस्ट है वो है 4,850 रुपये, 4,850 में ये कैबिनेट आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है बिल्ड का वो है ग्राफिक्स कार्ड। तो जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है गैलेक्सी की तरफ से आने वाला NVIDIA 1660 सुपर 6GB DDR6 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि ये है। तो दोस्तों बहुत एडवांस ग्राफिक्स कार्ड रहता है, DDR6 मेमोरी वाला ग्राफिक्स कार्ड रहता है, शानदार रहता है, परफेक्ट रहता है वीडियो एडिटिंग के लिए और गेमिंग के लिए। आसानी से आपकी अल्ट्रा सेटिंग में और हाई सेटिंग में गेमिंग करा देगा। तो दोस्तों इस ग्राफिक्स कार्ड की जो कॉस्ट है वो 21,000 रुपये, 21,000 में ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि हमने देख लिया है कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए, उनकी टेक्निकल डिटेल्स और फीचर्स भी हमने देख लिए हैं। तो आइए दोस्तों अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ हम गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को टेस्ट करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
जैसे कि आपने देख लिया, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया। असेंबल करने के बाद बहुत शानदार, धांसू, जबरदस्त ये लग रहा है, क्योंकि हमने जो इस बिल्ड में कैबिनेट इस्तेमाल किया वो एक हमने RGB कैबिनेट इस्तेमाल किया, जो कि MSI का वेम्पायरिक 010M। तो दोस्तों बहुत शानदार ये कैबिनेट रहता है, साइड से पूरा ट्रांसपेरेंट रहता है। इसमें एक छोटा सा बटन रहता है, उस बटन से आप चाहे तो इसकी जो लाइटिंग मोड है वो चेंज कर सकते हैं। वहीं अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो बहुत शानदार ये पीसी बना है, आराम से आपकी हाई एंड गेमिंग, अल्ट्रा गेमिंग ये करा देगा। और जो वीडियो एडिटिंग है, रेंडरिंग है, उसके लिए तो एकदम ही परफेक्ट पीसी रहेगा। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करने का प्लान कर रहे हैं अभी, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जिसके लिए आपका बजट होना चाहिए 65,000 से लेकर 70,000 के बीच में, 65 to 70,000 के बीच में आपका बजट होना चाहिए। तो आप ये वाला पीसी बिल्ड कर लीजिए, बहुत शानदार ये रहेगा गेमिंग के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए और रेंडरिंग के लिए। आप आसानी से इसमें अल्ट्रा सेटिंग में, हाई सेटिंग में गेमिंग कर लेंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं कॉस्ट की, जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी इनिशियल कॉस्ट क्या है, पूरे जो सीपी की कॉस्ट वो कितनी है। तो दोस्तों जो प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 17,000 रुपये, 70,000 में आपको प्रोसेसर मिल जाएगा। जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये, 7,500 में आपको बोर्ड मिल जाएगा। जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3,300 रुपये, 3,300 में आपको हार्ड डिस्क मिल जाएगी। जो रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 7,500 रुपये, 7,500 में आपको ये रैम मिल जाएगी। जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में आपको ये SSD मिल जाएगी। जो SMPS हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 4,100 रुपये, 4,100 में आपको SMPS मिल जाएगा। और जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 4,850, 4,850 में आपको ये कैबिनेट मिल जाएगा। और जो ग्राफिक्स कार्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 21,000 रुपये, 21,000 में आपको ग्राफिक्स कार्ड ये मिल जाएगा। तो दोस्तों टोटल जो सीपी की कॉस्ट है वो 67,000 के समथिंग में, 67,000 रुपये में पूरा सीपी बन के कंप्लीट हुआ, जो कि बहुत बढ़िया है इस बजट के अंदर फॉर गेमिंग एंड वीडियो एडिटिंग। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं, तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लाल घाटी स्क्वायर, भोपाल पर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।